औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो नाज़रीन, आज मैं आपको खांसी के बारे में बताऊंगा। अक्सर खांसी जो है वो दिमागी नज़ूल की वजह से होती है, जो फेफड़ा पर गिरता है। फेफड़ा इस नज़ूल को रफ़ा करना चाहता है, खारिज करना चाहता है, उछालता है। फेफड़े की इस हरकत को खांसी कहते हैं। खांसी की काफ़ी अक़साम हैं, लेकिन इस की बड़ी अक़साम जो हैं सिर्फ वो दो ही हैं, खुश्क और तर। तो खुश्क खांसी में बलगम जो है वो खारिज नहीं होती, जम जाती है। जबकि तर खांसी जो होती है तो उसमें जो है बलगम का अखराज होता है और मादा जो है वो रकीक होकर बाहर खारिज होता है। अगर खांसी का मादा रकीक हो तो इसे गलीज़ करना चाहिए। अगर गलीज़ हो तो उसे आप थोड़ा सा रकीक कर दें तो खांसी को बहुत ही फ़ायदा होता है। तो ये करना कैसे है, इसके लिए मैं नहायत ही आला दर्जा के दो नुस्खे आपको बता रहा हूँ, जिनमें से एक बलगम को पतला करता है और दूसरा पतले बलगम मवाद को गाढ़ा करके, मुंजमद करके और गलीज़ करके खारिज करता है। तो नुस्खा सुनने से पहले आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों से शेयर करें और बेल के बटन पे लाजमी क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो जो है वो आप तक पहुंचती रहे, आप मुस्तफ़ीद होते रहें। तो नुस्खा आप नोट कर लें। तुखम दतूरा, जौज़ मसल भी इसको कहते हैं, जंजबील, सुड, ये अदरक जब खुश्क हो जाता है तो उसको सुड बोलते हैं, और अजवाइन खरासानी। जवाइन खरासानी जो है ये मतलब तीनों चीज़ें, दतूरा, जंजबील और अजवाइन, ये तीनों आपने हम वज़न ले लिए और इनका इंतहाई बारीक सफ़ूफ़ कर लेना है। इसके अंदर थोड़ा सा आप शहद मिक्स कर लें या फिर गुड़ की वजह मदद से ना आप इनकी जो है टेबलेट बना लें चने बराबर, तो ये आसानी से बन जाती हैं। सुबह शाम खाने के बाद हमरा दूध या पानी के साथ आप इनको इस्तेमाल करें तो ये गोलियां उस वक्त बड़ा जादू का सा असर दिखाती हैं जब मवाद बिल्कुल रकीक होकर नाक के रास्ते बह रहा होता है, पानी की तरह जारी होता है, या फिर अंदर गिर रहा होता है, या फिर सीना और फेफड़ों में पैदा होकर रिक्कत के बायस खारिज ना हो सकता हो। खाल्क के अंदर खारिश और दग खांसी जो है वो तंग करती हो और बार बार खुश्क खांसी करने के बाद पतली सी झाग उठती हो, ऐसे मौका पर ये गोलियां जो है मिनटों में काम करती हैं। खाते ही थोड़ी देर बाद आराम आना शुरू हो जाता है। बलगम रकीक होकर खांसने से बआसानी खारिज हो जाती है। अगर बलगम गलीज़ होकर निकलना बंद हो जाए तो ये दवा को भी तर्क कर देना चाहिए, रोक देना चाहिए। तो दूसरा नुस्खा जो है वो खुश्क खांसी के लिए है, ये भी नोट कर लें। बावजूद खांसने के बंदा जो है वो बहुत ज़्यादा खांसता रहता है, लेकिन अंदर से कुछ भी नहीं निकलता और आखिर गले में खराश पैदा होने लगती है, तकलीफ़ होने लगती है, गला भी दर्द करना शुरू कर देता है। तो ये बहुत ही मुफीद साबित होता है। ये नुस्खा नोट कर लें आप। मक्स बादाम आपने लेने हैं 7 अदद, शीरी हों मीठे यानी कि, और मिश्री आपने 20 ग्राम, गाय का मक्खन ये जो है ना आपने लेना है 20 ग्राम। तो सुबह निहार मुँह आपने इनको एक घोटा लगाना है, एक आप दौरा डंडी में कर लें या ग्राइंड कर लें इसको अच्छी तरह। तो बिल्कुल बारीक आपने इनको पीस लेना है, कर लेना घोटा बना के। तो ये आपने सुबह नोश करना है। तो इंशाअल्लाह ताला पहली खुराक से ही आपको इसका फ़ायदा महसूस होगा। बनाएं, इस्तेमाल करें और दुआ में याद रखें। जज़ाक